नमस्ते, धन्यवाद नटरंग जम्मू। सोच में हूँ कि कहाँ शुरू कहाँ ख़त्म। नाटक के बारे में, रंगमंच के बारे में बात करते हुए और भाषा ज़्यादातर हिंदी या अंग्रेज़ी मिक्स जैसे भी, मैं सबसे पहले चूँकि जम्मू से बात कर रहा हूँ तो कश्मीर साथ है। मैं सच्चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम के प्रणेता अभिनव गुप्त और पाणिनि को याद करते हैं। साथ साथ आज के जमाने में नाटक से संबंधित बहुत सारे लोग वहां से आए थे, जिनमें हमारे निकट ओम शिवपुरी जी, जिन्होंने राष्ट्र नाट्य विद्यालय में पढ़ाई की और बाद में देशांतर बनाया था, हम लोग उनके साथ काम करते थे, वो भी मूलतः कश्मीर के थे। रैना, बंसी, मुश्ताक, खुद बलवंत जी और मैं मोतीलाल के मुसाब को भी याद करना चाहूँगा। मेरा सलाम इन सबको जिन्होंने हिंदुस्तानी रंगमंच में एक पहचान पैदा की है। मूलतः मैं एक और शेर उद्धृत करना चाहूँगा कि रंगमंच में हम कुछ भी हो, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है दर्द का रिश्ता। खंजर कहीं पर चले तड़पते हैं हम अमीर, हर वर्ग का हर क्षेत्र का कमज़ोर का दलित का एक दूसरे की पीड़ा का एहसास अगर आदमी को न रहे तो वह आदमी कैसा। और फिर वह रंगमंच तो छोड़ किसी भी तरह का कलाकार कैसे हो सकता है। उसके स्वरूपों की बात जैसी हमारी समझ में है हम करेंगे। उसके पहले हमने एक मौका मिला था ITI यूनेस्को की तरफ से 2018 में वर्ल्ड थिएटर डे के लिए मैसेज देने के लिए। वो 3 मिनट का मैसेज है जो मैंने दिया, वो मेरी नाटक और रंगमंच की समझ का मूल है। वो अंग्रेजी में मैं आपके सामने पढ़ने की इजाज़त चाहता। After all the evolutionary stories, we only know one thing in brief, that all life forms tend to survive till eternity. If feasible, it tends to pervade beyond time and space to become immortal. In this process, the life form also mutilates and destroys itself universally. However, here we need to limit this deliberation to the survival of human
एंड इट्स इमेंसिपेशन फ्रॉम द हंटर केव मैन ऑफ स्टोन एज टू आवर स्पेस एज एंड आर वी नाउ मोर कंसिडरेट सेंसिटिव joyous and loving the nature that we are product of, since the life performative arts, dance, music, acting, drama, now have also got the developed instruments of language, which has vowel and consonants. I underline, the language has vowel and consonants. Vowel basically expresses the feel of emotion, and the consonant does the communication of form and thought, knowledge. The math, geometry, armaments, and now computer and all scientific developments have been its result. So now we cannot go back from this evolution of lingua. The very earth itself will not survive if the collective joy of live theatre arts and knowledge, including technology, is not emancipated, re-sublimated from the mundane, the fury, the greed, and the evil. Mass media and our science and technology have made us powerful like demons. Thus, the form of theater is not the crisis today, not the form, but it is the crisis of content, of statement, and concern. We need to appeal the man of today's earth to save the very planet, this earth, and therefore empower theatre at a pragmatic level, art of actor, the life performative need to be made available to children in primary education, and such generation, I believe, will be more sensitive to righteous, ethical life and nature. The advantage of lingua thus may be much less harmful to Mother Earth and other planets. Moreover, theatre will be important for the retention and sustenance of life itself. I think, therefore, it needs to strengthen the live performer and the spectator without threatening each other in the cosmic era of togetherness, UNO, UNESCO,
वर्ल्ड क्राइसिस टुडे, आई हेल थिएटर एंड अपील द वर्ल्ड टू इम्प्लीमेंट द एंड फैसिलिटेट दिस फॉर्म एट ग्रास रूट लेवल, रूरल एंड अर्बन चिल्ड्रन ऑल limbs, the physical theater, and lingua, the language theater, and compassion together in education for the generations coming forth. This message contains what I think, what I have learned from my gurus, including theatre guru Shral Kazi, and initially from my childhood education of whatever religious thoughts I got from poetry, literature, and other art forms. Which includes Tagore, Dinkar, Nagarjun, and Rilke, Brecht, when I come to NFP. Also, the Leelas, Ram Leelas or Krishna Leelas or other Leelas, and company theatre, the all kinds of theatre. So one can't just say this kind of a theatre or that kind of a theatre. As I said in the statement, that it is the statement and the concern which gets expressed. I would like to come back to it, that whatever रंगमंच में या कि नाटक पढ़ करके या लिटरेचर पढ़ करके अगर हम में विस्तार नहीं होता, हमारा हमारा सब्लिमेशन नहीं होता, तो फिर क्या बात है? हमें अपने छोटे से स्व से बृहत होना चाहिए, समाज का होना चाहिए, राष्ट्र का होना चाहिए, विश्व का होना चाहिए. थिएटर होवे तो उत्सव, और उत्सव होवे तो थिएटर. भाई यहाँ पर हमें लगता है कि इससे एक तरह का जो विस्तार होता है वो कॉस्मिक गति से मेल खाता है. कॉस्मिक गति क्या है? इट्स कॉन्स्टेंटली पल्सुएटिंग, लाइक विस्तार संकुचन, विस्तार संकुचन. तो यह विस्तार संकुचन सिर्फ मैटर पर नहीं होता, ये हमारी सांस में होता है, हमारे चतुर्दिक के अणु परमाणुओं में होता है, हमारी दृष्टि में होता है. हम दूर तक भी देखते हैं और हम बिल्कुल नज़दीक देखते हैं, हम बिल्कुल एक बिंदु पर देखते हैं और हम एक महाशून्य को भी देख सकते हैं. और इसके कारण स्वरों में भी, बाद में ये तो अभिनय के क्षेत्र में हम चले जाते हैं, लेकिन हम सभी दर्शकों के तक भी जब हम पहुंचते हैं, साधारणीकरण होता है जिसको यूनिवर्सलाइजेशन कहते हैं, वह भी तो व्यक्ति का समाज के माध्यम दर्शक तक विस्तार है, या कि
कवि की भाषा लेकर के, नाटककार की भाषा, और नाटककार ने जो भी कुछ देखा, जो हम तक आया किसी जमाने से, किसी और स्थान से, उसको हम वहाँ तक ले जाते हैं। वह यदि विस्तार नहीं करे, और अभिनेता को भी और साथ साथ दर्शक समाज को भी अपने जो रोज रोजनामचा के जो उनके कंसर्न हैं, बोझ है, उससे मुक्त ना करे, और साथ साथ उनके विचारों को, उनकी संवेदना को, उसकी उसकी और सफाई ना हो जाए, उसका उसका कलन कहते हैं हम, कला शब्द वहाँ से आया है, जो मांझता है, विच रिफाइन्स इट। तो ये रिफाइनमेंट नाटक की कला से आता है, जिसमें साहित्य, संगीत, नृत्य, चित्र सत्ताएं सब कुछ रही हैं। लेकिन आज जब हम ये बात कर रहे हैं, तो सोचना होगा कि 20वीं सदी के आते आते दूरध्वनि आ गई थी, तो रेडियो आ गया, उसके साथ साथ सिनेमा आया, फिर टॉकी सिनेमा आया, फिर दूरदर्शन टेलीविजन आया, फिर कम्युनिकेशन के लिहाज से टेलीफोन, और अब ये कंप्यूटर, और अब हर हाथ में पूरी दुनिया देख लेने की क्षमता भी आ गई। तो जिस एस्थेटिक्स की बात किसी समय में थिएटर के बारे में की गई थी कि वह चाक्षुष यज्ञ है, नाट्यशास्त्र के अनुसार और अन्य आचार्यों के अनुसार, वह चाक्षुष यज्ञ है, था, लेकिन चाक्षुष का एक बहुत बड़ा वरदान या क्षमता अब रिकॉर्डेड एंड लाइफ दूसरे मीडियम में यंत्र के कारण, मशीन के कारण, टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट के कारण वहाँ संभव हो गया है। तो अब आप पर्दे पर चित्रित पहाड़ दिखाएंगे या प्रोजेक्टेड पहाड़ दिखाएंगे जो सिनेमा की तरफ दिखाई दे, या आप कहेंगे कि मैं पर्वत के सामने खड़ा हूँ, आप कल्पना कर लो, जो कि संस्कृत नाटकों में दृश्य विधान की जगह पहले भी किया जाता रहा, क्योंकि उस समय उस तरह का दृश्य दिखाना संभव नहीं था। और उसके बाद बीच में रंगमंच ऐसा भी हुआ कि रंगमंच ही पहाड़ों पर करेंगे, या रंगमंच पर पहाड़ सचमुच के लाने की कोशिश करेंगे, जो कि एक मनुष्य की अनिवार्य इच्छाओं का परिणाम थी, और उससे बहुत बहुत अच्छे परिणाम तो नहीं आए। इससे दर्शक की कल्पना शक्ति कम हुई। आज दूसरी समस्या है कि सिनेमा टेलीविजन वो अपने आप में एक दूसरी यंत्र की सहायता से, लेकिन फिर भी बड़ी कलाएं हैं और बड़ी प्रभावशाली कलाएं हैं, जहां अभिनेता समाज से जाता है, और हम ही आज अब अभिनय केवल रंगमंच पर नहीं करते, रेडियो में भी करते रहे, दूरदर्शन पर करते हैं और सिनेमा में भी करते हैं। वह अपने आप में आक्षेप नहीं माना जाना चाहिए, खास करके तब और ऐसे समाज में जहाँ
अभिनेता के लिए, रंगमंच के लिए बहुत साधन और योजना ना हो, इसको हमें विचार करना होगा। लेकिन मैं ये आग्रह करना चाहूँगा कि रंगमंच में कुछ नए प्रयोग भी हो रहे हैं, जिसमें हम प्रोजेक्शंस भी करते हैं, स्लाइड प्रोजेक्शंस भी करते हैं, हम टेलीविज़न के पॉइंट्स भी डालते हैं। अरे भाई सुनो, इतना ज़रा ना चलो फिरो यहाँ पर। माफ कीजिएगा, मतलब यह है कि यह तो संभव है कि हम एक दृश्य दिखाना चाहते हैं, रंगमंच पर एक जीवंत अभिनेता है, दूसरी तरफ जंगल का सीन है, तो जंगल का सीन सिनेमा की तरह से प्रोजेक्टेड हो जाएगा, यह भी संभव है। लेकिन जो सारा विधान है और रूप सज्जा है वहाँ की दृश्य विधान है, वह मेल नहीं खाएगा। इसलिए आवश्यक है कि हम उसको जीवंत होने दें। और सिनेमा और टेलीविज़न में अंतर क्या पड़ता है? जो प्रभावोत्पादकता यंत्रों के कारण वहाँ है, वैसी तो रंगमंच पर हो नहीं सकती, क्योंकि वह यांत्रिक नहीं है और उसको 1,000 10,000 लोग देखेंगे एक साथ, तो कैसा दिखेगा, कितना छोटा छोटा दिखेगा। वहाँ अगर वो बंधेगा तो किस चीज़ से बंधेगा? कठिनाई ये है कि हमें चाहिए कि हम वापस अपनी उस प्राप्ति पर आएं जो मनुष्य की सबसे बड़ी प्राप्ति है, वो है भाषा और साक्षात अनुभव शेयरिंग करने की क्षमता। तो रंगमंच में आज सब तरह के रंगमंच, दुनिया के रंगमंच और शैलियाँ और नाटक लिए जा सकते हैं, लेकिन वो जीवंत अभिनेता केंद्रित होने चाहिए। यांत्रिक चीज़ें भी आएंगी, क्योंकि अगर जीवन में इतने यंत्र हैं, टेलीफोन है, ये मशीनें हैं, तो वो कहीं झलके ही नहीं, उसकी कहीं ध्वनि नहीं आएगी, ऐसा तो मैं नहीं कहता। लेकिन उसके केंद्र में, संप्रेषण के केंद्र में दर्शक और मंच के बीच जो माध्यम हो, वो जीवंत अभिनेता हो, वह गौण ना हो, यह मेरा आग्रह मेरे रंगमंच में रहा है। और भाषा उसमें प्रधान तत्व है और रहेगी। अब भाषा में भी तरह तरह का है, संगीत रूपक है, वह भी भाषा है, उसमें संगीत भी है, म्यूजिक भी है, नृत्य भी है और ध्वनियाँ हैं प्रधान। मैं एक छोटा सा ध्यानाकर्षण करना चाहूँगा आपका कि भाषा में, जैसा कि मैंने मैसेज में भी कहा कि इट हैज़ वॉवेल एंड इट हैज़ कॉन्सोनेंट्स ऑल्सो। द वॉवेल्स एक्सप्रेस मेनली द भाव, द इमोशंस एंड द कॉन्सोनेंट कम्स टू द थॉट, इट डिस्क्राइब्स
इन्फॉर्मेटिव एक्सप्रेसिव विद द हेल्प ऑफ वॉवेल अगेन. सो विच इज वॉट ब्रॉट प्रोज इन इम्पॉर्टेंटली एंड स्लोली इन मॉडर्न थिएटर यू विल सी दैट फ्रॉम द सो कॉल्ड पोएटिक फॉर्म ऑफ ड्रामा इन ऑफ लैंग्वेज फ्रॉम द वर्स इट ग्रेजुअली टेंड्स टू बिकम प्रोजेइक. सम पीपल डू ट्राई टू एंड समटाइम्स मे बी जस्टिफाइबली सो इट इज प्रोज ऑल्सो इज sung or recited in a sing-song or poetic manner. All those things are done and acceptable, depends on each genius of theatre, how one uses it. But I feel that for the thought, for the thinking and analysis, the prosaic language is more important. Therefore, the dominance of prosaic dialogue format or statement in theatre has been predominant in whatever plays I have been doing, right from 73 when I did the first play, शॉर्ट प्ले ऑफ मोहन राकेश, बहुत बड़ा सवाल इन हिज राकेश मेमोरियल फंक्शन ऑर्गेनाइज बाई दिशांतर इमिडिएटली आफ्टर राकेश जी हैज पास्ड अवे इन दिसंबर 72. आई डिड डू इन 76 ए म्यूजिकल प्ले, इट हैड lots of songs and music. Muktadhara of Tagore in Punjabi with Punjab repertory in Chandigarh. The play moved so many places. So now you see the peculiar blend of Tagore's language as translated into Punjabi. It had the blend of heightened notes and poetic statements, and yet bursting into songs, lyrics, which were composed by Kamal Tiwari ji at that time, translated by Amarjeet Chandan and Amitosh. I'm very, very fond of that, and I have very rich memories of it. Then I will remember Ajat Ghar of Rameshwar Prem, which is only two actors belonging to perhaps of two communities, or actually one community only, but thinking the other one might be of other community, and therefore he will kill me because there is a danga or riot around, and वो दोनों एक दूसरे पर शक करते हैं कि अगर दूसरे धर्म वाला होगा तो हमें मार देगा. और यह एक बहुत रिप्रेजेंटेटिव प्ले था मेरे लिए, और आज तक वो महत्वपूर्ण है, जिसमें उस समय नसीर और जसपाल ने अभिनय किया था, और मंच पर हमने घर की छतों की जगह दो चौकियां रख दी थी, और कोई साज सज्जा वगैरह नहीं की थी, और उसके पहले धूल की अंधकार यात्रा नाम की एक कविता रामेश्वर प्रेम की ही लिखी हुई थी, जिसका पाठ राजेंद्र गुप्त ने किया था. आई हैव वेरी फॉन्ड एंड ऑब्लिगेटरी मेमोरी ऑफ Devendra Raj Ankur, who had assisted me at that time. और हमने अगर पत्थर बरस रहे हैं तो मंच के सामने ही तालियां बजा करके एक्टर्स को क्यू दिए थे टू रिएक्ट, एक्चुअल ध्वनियां भी नहीं दी थी. और
मैं समीक्षकों की बात नहीं करता, लेकिन दर्शकों ने उसके प्रति प्रतिक्रिया व्यक्त की थी, वो बैठे थे और उन तक बात पहुंची थी। तो मेरा विश्वास बढ़ा कि यदि दर्शक को हम अपना मंतव्य बताएं और फिर जो भी शिल्प अपनाएं वो उसमें सहयोग करता है, बिल्कुल आशिक माशूक की तरह, हमें उनसे छिपाओ, उसको जादू दिखाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, ये मेरा एक मानना हुआ। दूसरा फिर प्ले किया था सूर्य की अंतिम किरण से पहली किरण तक, सुरेंद्र वर्मा का नाटक 74 में राष्ट्र नाट्य विद्यालय रेपर्टरी कंपनी के लिए, जिसमें उत्तरा बावकर जी, सुरेखा सीकरी जी थी उस समय, उन्होंने किया और राजेंद्र गुप्त को मैंने बुलाया और वो उन्होंने प्रधान भूमिका की थी। भानु भारती जी थे, रतन थीम थे, कुलकर्णी, सुधीर कुलकर्णी थे। वह नाटक एक पीरियड प्ले था, डिजाइंड था, सब कुछ था, लेकिन डायलॉग ओरिएंटेड था, थोड़ा सा सीनिक ओरिएंटेड भी था, वह प्रयोग भी किया। फिर कई नाटक किए जिसमें गीत संगीत थे, चाहे वो ध्रुव स्वामिनी है या बाद में स्कंदगुप्त है, लेकिन जब हमने गोर्की का लोअर डेप्थ किया या चेकऑफ का थ्री सिस्टर्स किया, तो जो संयोजन था, संवाद थे, जो यथार्थवादी शिल्प था, उससे अधिक कौन सी चीज थी जो अभिनेताओं को और दर्शकों को बांध रही थी, वह उन नाटकों में उन मनीषी लेखकों के सामाजिक दर्शन और मानव संबंधों की समझ और उसकी पकड़ थी। इसलिए आवश्यक है कि आज रंगमंच में ये उस समय के नाटक हैं जिस समय सिनेमा उस अर्थ में नहीं आया था और उस हद तक नहीं आया था, लेकिन आज जब वो आ गया है और अपने आर्ट फॉर्म में अपने उरूज पर है, टेक्नोलॉजिकली मोर सो, तो हमें वैचारिक गहनता, सामाजिक अनुभूति की गहनता को पकड़ने वाले तत्व, लेखक, वो चाहे हम खुद हों और वो चाहे नाट्य रूप में हो या मूल रूप से कहानी कहानी के रूप में हो। और सच पूछिए तो नाटक मूल रूप में है क्या? कहानी ही तो है, कहानी की में घटनाएं होती हैं, पात्र होते हैं, संकट होता है। और संस्कृत की नाट्यशास्त्र को देखें तो उसमें पता का प्रकृति, कथाएं, उपकथाएं, पात्र, उनका उनका संघर्ष, उनकी इच्छा और उहापोह और उसके बाद फलागम, जो भी उसका नतीजा हो। तो आज आदमी की जद्दोजहद क्या है और वो जद्दोजहद क्या एक विशेष स्थान में सीमित है? क्या कर्नाटक का नाटक या कि तेंदुलकर का नाटक या बादल सरकार का नाटक बांग्ला नाटक है? वो बांग्ला में लिखा गया है, वो मराठी में लिखा गया है, वहाँ की अनुभूतियाँ ली गई हैं, लेकिन उसमें से अधिकतर ऐसा है जो कि हम सभी ने जिसको महसूस किया है और हम तक पहुँच सकता है। इसलिए मेरी बहस है कि आज हिंदुस्तानी नाटक बांग्ला में लिखे जा रहे हैं,
मराठी में लिखे जा रहे हैं, कन्नड़ में, तमिल में, हिंदी में, कश्मीरी में लिखे जा रहे हैं, लेकिन अधिकतर वो भारतीय नाटक हैं। और एक एक दूसरे स्तर पर देखें तो वो पूरे संसार के नाटक हैं, क्योंकि आज हम पूरे संसार की जो मानव की मूल समस्या है उससे बहुत भिन्न नहीं हो सकते। हम वेटिंग फॉर गोदो को सिर्फ फ्रेंच नाटक कैसे कह सकते हैं? डेथ ऑफ ए सेल्समैन या फॉर दैट मैटर शेक्सपियर, फॉर दैट मैटर कम बैक टू उत्तर रामचरितम, उसमें समझने में थोड़ी बहुत रेफरेंसेस की दिक्कत हो सकती है, लेकिन मानव अनुभूतियां और विचार बहुत दूर तक सार्वजनीन हुए हैं और उसकी पहचान बहुत दूर तक गई है, पूरे संसार में गई है। हम समुद्र पार जाते हैं, पहले जहाज से, नाव से जाते थे, अब उड़ करके जाते हैं, तो आज दुनिया सिकुड़ गई है और हम दूसरे ग्रहों पर भी जाने की सोच रहे हैं। ऐसे में नाटक रंगमंच की स्थानीयता को बिना छोड़े हुए हमें सार्वजनीन होना पड़ेगा, और सार्वजनीन होने के लिए स्थानीयता से बचना नहीं होगा, क्योंकि स्थानीय रेफरेंसेस के बिना जो स्थानीय दर्शक है उसकी पहचान कैसे करेगा? वो उसे उसी वस्त्र से, उसी नाक नक्श से, उसी ध्वनि से, उन्हीं शब्दों से पहचानता है। उसके लिए उसको उस भाषा में बोलना पड़ेगा, उन बिंबों को दिखाना पड़ेगा, और उन बिंबों को का जीवंत साक्षात्कार फिर अभिनेता कराता है। इसलिए मेरी समझ से क्रमशः नाटक अभिनय प्रधान और शब्द प्रधान, अर्थात शब्द के द्वारा अर्थ प्रधान, और शब्द और अर्थ के द्वारा जो बिंब का स्फोट हो सके दर्शक के, श्रोता के मन में, हम कहें हिमालय पर हवाई जहाज जा रहा है और वह देख ले, थोड़ा सा उसका इंगित हम कर सकते हैं, संकेत कर सकते हैं ध्वनियों से या कि शब्दों के द्वारा भी। मैं ऐसे रंगमंच को मानता हूँ, उसमें सहयोग डिज़ाइन का भी होता है, म्यूज़िक का भी होता है, इफेक्ट्स का भी होता है, लेकिन ये अपेक्षाकृत कम हो तो बेहतर, ऐसा मैं सोचता हूँ, जिसका प्रयोग मैंने लैला मजनू में भी किया है, जल डमरू बाजी रामेश्वर प्रेम का, उसमें संगीत है, नृत्य है, लेकिन बाकी चीज़ें तो एब्स्ट्रैक्ट है। और अगर इस एब्स्ट्रैक्शन को यदि हम देखें तो यह तो बहुत पहले चित्रकारों ने हमें, जो रिवाइवल था, पुनर्जागरण काल था, उसके बाद जो आया है चित्र कला के द्वारा मानव कला में, आदमी की कला के पास, गुवेर्निका से जो आया है उसको हम, या क्यूबिज्म के बाद जो आया है उसको हम कैसे छोड़ दे सकते हैं? ये फिर बिंब बन करके आया हमारी, खास करके हिंदी इलाके की बात मैं जानता हूँ, थोड़ी बहुत समझता हूँ, आपका इत्तफाक उससे नहीं भी हो सकता है, वो है आधुनिक कविता। मैं छंदबद्ध उस कविता की बात नहीं कर रहा
जिसको भी मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, तुलसी सूर और इंक्लूडिंग भारतेंदु, जहाँ शब्द की लय है, छंद है, बहुत आसान है और उसमें बहता है श्रोता। मैं बात करता हूँ बल्कि निराला या कि मुक्तिबोध, अज्ञेय, कुंवर नारायण, आज के दूसरे कवि, जो जब मैं एक आधी आपको सुनाता, लेकिन चूंकि विषय दूसरी तरह से मुझे कहा गया है, इसलिए मैं थोड़ा सा गुरेज कर रहा हूँ, जिसका आरंभ दिनकर के कुरुक्षेत्र में होता है। वह कौन रोता है वहाँ इतिहास के अध्याय पर, जिसमें लिखा नौजवानों के लहू का मूल है, या कि अंधा युग, जिसमें कथा गायन तो है, जिसमें तुकांत भी है, जिसमें छंद भी है कोरस में, लेकिन संवाद जो हैं वो गद्य पद्यात्मक हैं, और वो एक महान रचना है, महान नाटक है हिंदुस्तान का, हिंदी में लिखा हुआ, जिसका मुकाबला शायद विश्व में कहीं एक आधा ही हो। और उसका महत्व इसलिए भी है शायद कि मानवीय चिंतन और अस्तित्व का इतना गहन मंथन या तो दिनकर के कुरुक्षेत्र में मिलता है, या धर्मवीर भारती जी के अंधा युग में मिलता है, और अज्ञेय के उत्तर प्रियदर्शी में मिलता है, जिसका जिसकी प्रस्तुति मणिपुरी में करके रतन थियम ने की और जग जीत ली है। उनकी अपनी क्षमता और कल्पनाशीलता थी उस प्रस्तुति में, लेकिन उसकी प्रेरणा देखिए कहाँ है, और उसकी प्रेरणा कहाँ, भारतीय इतिहास के उस अध्याय में जहाँ चंड अशोक कलिंग में अपने द्वारा किए हुए रक्तपात को देखकर शोकाकुल होता है, शस्त्र त्याग करता है और मानवीय संवेदना में परिवर्तन होता है। यह भी हमारी जाने हुए विश्व इतिहास में कहीं ऐसी घटना नहीं, बड़े स्तर पर तो नहीं मिलती। तो इसकी अभिव्यक्ति लगभग ऐसी है जो आप दृश्य प्रधान करना चाहें कर सकते हैं। अलका जी साहब ने जब अंधा युग पहली बार किया था, जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण प्रस्तुति है भारतीय रंगमंच के इतिहास में, फिरोज शाह कोटला की किले की दीवारों के पार्श्व में हम लोगों को रख करके, मैं उसमें युत्सु की भूमिका कर रहा था, सेकंड ईयर का स्टूडेंट था उस समय। ओम झोपड़ी ने कोरस का वाचन रिकॉर्डेड किया था और कृष्ण की ध्वनि बोली थी, लेकिन मुख्यतः वो एक्शन ड्रामा नहीं था, वो विचारों का ड्रामा था, जो कि एक विशाल किले के बैकग्राउंड में उसके सामने पात्रों को रख करके प्रदर्शन किया गया। फिर बाद में पुराना किला में भी दूसरी तरह से अलकाई साहब ने किया। एम के रैना ने एक अलग ढंग से पहले थिएटर में किया रेपर्टरी के साथ, और रेपर्टरी के साथ ही बाद में पुराना किला पर भी दूसरे ढंग से किया था। मेरे मन में हमेशा, चूंकि मैं राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में आया उसके पहले ही अंधा युग पढ़ा था, और अपने साथ भारती जी की कविताएं भी लेकर के आया था, मेरे मन में ये था कि इसमें मेरी एक उसकी विशालता और विराटता को मानते हुए भी आशंका थी
कि इसकी जो नाटक की भावभूमि है, जो इसका मानसिक द्वंद्व है विवेक और हिंसा और मानवीय दायित्व के बीच में, वह खो करके ये अपने आप में एक चमत्कार पैदा करता है। इसलिए यदि मैं कभी अंधा युग करूँगा, जो कि मैं करना चाहता था, तो तब करूँगा जबकि दर्शक ऊंचे बैठेंगे और पात्र चरित्र जितने भी हैं वो ज़्यादातर नीचे हों और दर्शक उनको ऊपर से देख रहा हो। वो जो घटनाएं हैं, जो चिंतन और जो उनका संतरास है मानसिक, वो संतरास और संकट दर्शक के मानस का संकट बने, और इसलिए 1992 में जब मुझे राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय ने मौका दिया, अचानक कुछ ऐसा हुआ था कि कोई निर्देशक आने वाले थे, नहीं आए, और मुझे उस वक्त की निर्देशिका कीर्ति जी ने कहा कि तुम कोई नाटक कर दो, तो रेपर्टरी संभाल रहे हो, साथ साथ ये भी कर दो। मैंने कहा ठीक है, और उस बैच के साथ मैंने अंधा युग किया था। तो अंधा युग को बीच में पात्र जो थे वो नीचे एक तरह से जैसे यज्ञ वेदी होती है वैसे उसको नीचे कर दिया और दर्शकों को चारों ओर बैठाया ऊंचे करके। एक आधी बार भागते दौड़ते हुए पात्र पीछे से भी आते हैं और उतरते हैं नीचे बीच में, थिएटर इन द सेंटर। एक तरह से इसका जो मूल रूप था वो मैंने यात्रा थिएटर से भी लिया था और थोड़ा सा यज्ञ भूमि से लिया था। और उसकी गद्यात्मक लय को प्रधान रखा था। अब ये मैं वापस इसी बात पर आता हूँ कि ये गद्यात्मकता और कविता में जो गद्यात्मक पद्य है और उसमें जो वैचारिक संघर्ष है, ध्वनियों का स्फोट है, मैं समझता हूँ समय ऐसा आया है कि हमें उस पर अधिक ध्यान देना चाहिए। कम से कम मेरा ऐसा ही मन है। और इसी प्रकार जब कृष्ण बलदेव वैद्य का नाटक भूख आग है किया, तो भी वो गद्य का ही नाटक है, विचारों का नाटक है, दूसरे संकट का नाटक है। दिमाग हस्ती था भल्ला साहब का। तो आधुनिक सामाजिक या कि ऐतिहासिक स्कंदगुप्त में भी संवाद प्रधान थे, गीत समय समय पर बीच में कंपनी नाटक की तरह से आते थे। लेकिन उससे अब हम दूर हो गए हैं, मैं तो दूर हुआ ही हूँ, और मुझे ऐसा लगता है कि हमें सोचना चाहिए। और मैं बहुत एक प्रभावित हुआ था, उसने एक दूसरे ढंग से किया था, एम के रैना ने रेपर्टरी कंपनी के साथ परछाइयाँ अपने साहिर साहब की परछाइयाँ, उसकी जिस तरह के बिंब उन्होंने बनाए थे, एक प्रायोगिक चीज़ थी, वो मेरे मन में कहीं रह गई थी। और धीरे धीरे आज मैं जहाँ आया हूँ, मैं आधुनिक कविता को अपने लिए ज़्यादा चुनता हूँ कि काव्य स्वरूपात्मक जो लेखन होगा, मैं उसकी ओर अपने बची हुई जीवन के ये जो आखिरी पारी है उसमें जहाँ तक हो सके तो मैं वो करना चाहूँगा। और ऐसे आरंभ में तो पोएट पोएट एक्टर थिएटर वाला था, और
कहानी हमेशा थी जिसकी तरफ अंकुर के कारण दूसरी तरह का ध्यानाकर्षण भी हुआ है और थोड़ा सा लोगों में रंज भी हुआ है कि इतना महत्व कहानी के रंगमंच को क्यों। वो अपने अपने ढंग से आप उसका मूल्यांकन कर सकते हैं। और लेकिन जब कविता भी होती है तो कहानी अलग अलग ढंग से होती है, टुकड़ों टुकड़ों में होती है। और मैं समझता हूँ कि आज के रंगमंच को एस्थेटिकली तो नाट्यशास्त्र से ही लेना पड़ेगा अपना विधान, लेकिन स्ट्रक्चरली स्वरूप की दृष्टि से अगर देखें तो आज जैसे सिनेमा में या एडवर्टीजमेंट में एक क्षणांश में कितने कितने दृश्य, कितने फ्रेम निकल जाते हैं, तो इतना क्या लाइव थिएटर में संभव है? नृत्य में थोड़ा बहुत संभव है, नर्तकी नाचती है और मुद्राएं करती हैं और वो बहुत सारी दिशाएं एक साथ दिखा देती हैं कि कितने भाव भंगिमाएं एक साथ आ जाते हैं, लेकिन दृश्य भेद नहीं हो पाता। जबकि भाषा में जब हम कहते हैं चांद और आकाश और बादल और धरती और वो हवाई जहाज का के वो पंख और उड़ते हुए पंछी, ये हम 3 सेकंड में 10 शब्द कहते हैं और ये 10 दृश्य एक साथ कौंध जा सकते हैं। सवाल ये है कि कितने तारतम्य से, कितने कितने वैशिष्ट्य के साथ लेखक ने दिया है और कितने अंदाज में निर्देशक या अभिनेता ने उसको अदा किया है और कैसे संवेदनशील भाषा के जहीन दर्शक सामाजिक हमारे सामने बैठे हैं। तो ऐसा सामाजिक मैं मानता हूं कि है, हमारी खिचड़ी भाषा के बावजूद है, हमें भाषा के स्ट्रक्चर और संवाद को अभिनेता के माध्यम से लाना चाहिए, उसको एक थोड़ी सी दृश्यात्मकता देनी चाहिए। और अभिनेता अपने आप में भी दृश्य होता है, चाहे उसकी आंखें हों, उसकी भौहें हों, उसका खलवाट सिर हो या कि मेनका की देह यष्टि हो और भंगिमाएं हों, ये संभव है और हमें इसे संभव करना ही होगा, क्योंकि जीवंत रंगमंच के लिए हमें जीवंत अभिनेता और कल्पनाशील दर्शक की आवश्यकता है। दर्शक में कल्पनाशील भागीदारी हो सके इसके लिए हम ऐसा ना करें कि उसको इतना विभोर कर दें, इतना चकित कर दें, इतना भ्रमित कर दें कि वह सोच ही नहीं पाए, सिर्फ वैसा देखे जैसा आप दिखाएं। ये आज के या संभावित रंगमंच के बारे में मेरा सोचना है। इतलम आपको कोई प्रश्न करने हो हाजिर हूं, कोशिश करूंगा। क्या हुआ? तो फिर आप प्रश्न जब तक नहीं करते, हम एक बहुत पुरानी कविता, हाँ पुरानी इसलिए कि ये रिल्के की है, जो कि बहुत महत्वपूर्ण जर्मन पोएट हुए हैं, इसका अनुवाद राजी सेठ ने मुझे दिया था। तुम क्या करोगे प्रभु जब मैं नहीं रहूंगा?
जब मैं तुम्हारा पात्र टूट चुका होगा, जब मैं तुम्हारा पेय सूख चुका या बासी होगा, तुम्हारा ओढ़न तुम्हारा कामकाज मुझे खोकर तो तुम अपना अर्थ खो बैठोगे। तुम्हारा रोबीला परिधान गिर पड़ेगा, विश्राम के लिए मेरे गालों के तकिए पर तिखी तुम्हारी दृष्टि व्याकुल हो ढलती सांझ में तब ठंडे कठोर पत्थरों पर गिरेगी। तब तुम क्या करोगे प्रभु, मैं भयभीत हूं। ईश्वर कहाँ होगा यदि मनुष्य नहीं होगा। ये जो एक्टिंग में आप अद्वैतवाद की व्याख्या करते हैं, इसका क्या मतलब है? एक्टिंग में अद्वैत मैंने जब भी बात जहां भी की होगी वो शंकराचार्य का द्वैत और अद्वैत द्वैताद्वैत है दर्शन में, कि आत्मा है या परमात्मा है। सिर्फ परमात्मा है और हम उसमें मिले हुए हैं तो वह अद्वैत है। आत्मा भी है परमात्मा भी है तो वह द्वैत है। आत्मा अलग भी है और परमात्मा भी है, परमात्मा अलग भी है और समस्त भी है, तो ये विशिष्टाद्वैत है। ये एक स्पेशल ढंग से दो भी है एक भी है। इसी प्रकार ये संबंध है, चरित्र है पात्र जिसका हम अभिनय करते हैं, लियर का कर रहे हैं या चलिए सावित्री का कर रहे हैं आधे अधूरे में, या कालिदास कर रहे हैं आषाढ़ का एक दिन में, तो यह जो अभिनेता है वह क्या संपूर्ण रूप से कालिदास हो गया, वह कालिदास ही है, या रैना साहब कर रहे हैं कालिदास, तो रैना का किया हुआ कालिदास और शिवपुरी का किया हुआ कालिदास या मेरा किया हुआ कालिदास, कुछ भी सारा समान होते हुए भी भिन्न होगा, विशेष रूप से भिन्न होगा। तो वह द्वैत भी है, दो भी है, अभिन्न भी है, अद्वैत भी है, इस तरह से विशिष्टाद्वैत है। यह मैंने अपने अभिनय की कक्षा में कहीं कहा होगा, जिसके संबंध में संभवतः आपने ये प्रश्न मुझ तक किया है। यदि साफ हो गया हो तो मेहरबानी। हाउ आर प्लेज डिफरेंट फ्रॉम मूवीज और बुक्स? प्लेज आर डिफरेंट इन अ सेंस दैट दे आर नॉट कंप्लीट till they are visualized either by a reader or by a director presenter and received by the member of the audience, because that gets complete, its final experience is by visualizing its enactment. Is it okay? What about movies or books? Well, movies also, movies अगर movies को technically कोई फर्क नहीं पड़ता, पर्दे पर movies चलती रहती हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो 3 घंटे तक चलती रहे कोई दर्शक ना हो तो वैसे ही चलेंगी, उसमें भाव अभिभाव जो भी हैं व्यक्त होते रहेंगे पर्दे पर, कोई रिसीव नहीं करेगा लेकिन उसका कोई प्रभाव भी नहीं होगा, इसलिए क्यों, इसलिए कि वो यांत्रिक है। लेकिन जब दर्शक वहां होता है तो मूवीज भी दर्शकों को दहलाती है, हिलाती है, बहलाती है और उस पर प्रभाव उसका होता है। लेकिन मूवी पर, मूवी के में जो अभिनेता है वहां का जो कार्यकलाप है उस पर तत्काल
जो दर्शक है उसकी प्रतिक्रिया का, उसकी तालियों का या उसकी खामोशी का कोई प्रभाव नहीं होता, क्योंकि वो यंत्रवत बद्ध हो चुके हैं। जबकि रंगमंच में, थिएटर में, अगर अभिनेता अभिनय कर रहा है, गायक गा रहा है, जीवंत कलाओं में दर्शक का जो अप्रिसिएशन है, उसकी जो ध्वनि है, उसकी जो गूंज है, उसकी जो खामोशी भी है, वो अभिनेता को, कलाकार को प्रभावित करती है और उसकी कला में, उसकी इंटेंसिटी में, उसकी लय में कुछ फर्क हो जाता है। इसलिए कहते हैं ना, राग पाग और राग रसोई पागड़ी कबहुं कबहुं बंधी जाए, कि रसोई में कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ ऐसा स्वाद आ जाता है जो दोबारा नहीं आता। ऐसे ही पगड़ी कुछ ऐसी बंध जाती है कि ऐसे तेवर इस पगड़ी के नहीं देखे भैया, आज तो कुछ बहुत बढ़िया जच गई है। इसी प्रकार से राग, वही राग है, वही ध्वनि है, वही गायक है, लेकिन कभी समा बंध जाता है। तो ये जीवंत कलाओं की विशेषता और खतरा दोनों है। बुक्स हाँ, किताबें जो पढ़ रहे हैं उसमें वो एक से एक का संबंध है, वो प्रेमी प्रेमिका का संबंध है, कि वो एकांत संबंध है। क्योंकि हम किताब को पढ़ते हैं, जब मन करे रोक देते हैं दो पंक्तियों को, उसके बारे में विचार करते हैं, फिर उठाते हैं, फिर देखते हैं। वो इसलिए कई बार किताब आपको पकड़ लेती है ऐसा कि आप सारी रात जाग करके उसको ख़त्म करते हैं, फिर दोबारा पढ़ते हैं, उसको आप पुनर्दर्शनाएँ कर सकते हैं। लेकिन जीवन में और उस मोमेंट को दोबारा उसी तरह से एकांत रूप से नहीं पकड़ सकते। ये किताब की विशेषता है। और कमी ये है कि यदि आप उसके शब्दों के बीच के अर्थ को बार बार नहीं आंकने की कोशिश करेंगे तो वो कहेगी जा मरे। इसलिए कई किताबें और कई कविताएं जीवन भर आपका पीछा नहीं छोड़ती और आप उससे छूट नहीं पाते। बचपन में सुनी थी, लाली मेरे लाल की जिद देखो तित लाल, लाली देखन मैं गई मैं भी हो गई लाल। आप बताइए, जो लाल होना, इस लीला में रमना के शब्द हमने बचपन में सुने थे, उसके अर्थ की गहनता, लीला में की इस लीला को पहचानना, उससे आत्मसात होना, अपने जीवन के अंतिम घड़ी में उसका एहसास करना, ये जीवन भर ले लेती है। सदियां लगती हैं जिसमें कि एक एक रचना और दोहे जो हैं आपको एक समाज को बांध लेता है। दुखो मैं का से कहूं मोरी सजनी, मन हवे जात अजो वहे वा यमुना के तीर। मेरो मन अनत कहाँ सुख पावे, उड़ी जहाज को पंछी जेमी पुनी जहाज पे आवे। इन सारी पंक्तियों ने कितने लोगों को हिलाया है और समय लिया है। ये इस प्रकार से सांस्कृतिक शब्दावली और काव्य या कि साहित्य या कि वेद पुराण हो, वो स्मृतियां हो, बाइबल हो या पाक कुरान हो, वक्त लगता है उसको रचने में समाज में। What are the good elements of a play? What are the good elements For a play. for a play? Or of a play. First of all, it's immediate connection with the life with which you are confronted with, and the present viewer or watcher or seer or listener or a reader, कि उसमें जो आकांक्षा है, डिजायर,
व्हाट इज द मोटिव। तो मोटिव, आदमी का मोटिव क्या है, जीव का मोटिव क्या है? जैसा मैंने वो संदेश शुरू में पढ़ा था, इफ पॉसिबल ऑल लाइफ फॉर्म वुड लाइक टू बी इमॉर्टल, कि हम कभी नहीं मरना चाहते, अमर हो जाना चाहते हैं, और अमर हो नहीं सकते, फिजिकली नहीं हो सकते। तो फिर क्या होता है, हम नॉन फिजिकली इमॉर्टल होने की कोशिश करते हैं थ्रू प्रोक्रिएशन, थ्रू आवर चिल्ड्रन, थ्रू आवर सोसाइटी, थ्रू आवर फ्लैग, थ्रू आवर सो कॉल्ड सिंबल्स, हमारे नाम से सड़क हो, हमारे नाम से गद्दी हो, हमारे नाम से धर्म हो, हमारे नाम से खाते खुल जाएं, हमारी लंबी चौड़ी प्रतिमाएं बन जाएं, हम बनवा करके जाएं, इत्यादि इत्यादि, या फिर हमारे विचार, हमारे शब्द। तो हम नॉन फिजिकल मीडियम के द्वारा इमॉर्टलिटी की तरफ जो भी कुछ हमें ले जाता है, हमें बृहत करता है, एनलार्ज करता है, वो एसेंशियल एलिमेंट है किसी भी आर्ट फॉर्म का, इंक्लूडिंग प्लेस। एनी अदर एलिमेंट टू राइट अ गुड प्ले? योर इन्वॉल्वमेंट विद लाइफ बियॉन्ड योर लाइफ, जो आपका जीवन है उससे अधिक जीवन से यदि आप जुड़े हैं तो वो आ जाएगा। सिर्फ अपने जीवन से जुड़े हैं तो बहुत कोशिश करेंगे तो भी नहीं आ सकेगा। हाउ टू एनकरेज यंग पीपल टू राइट फॉर थिएटर? फर्स्ट, सी द लाइफ इंटेंटली, एनालाइज इट, apply it on yourself, analyze your own mind, your memories and desires and imaginations, and see its structure, put it back in a structure, in a form which you are familiar with, as a play or a short story or a poetry or painting. How to encourage youngsters to write for play, to discover new playwrights, basically, how to find that, how to promote that? Now, this is, there are no given formulas for it, and that if that was there, I would have been a playwright. I have translated about 18-19 plays, but I haven't written any so far. And I have written few lines here and there, some thoughts, etc. But that is, if it is in you, it will come. Wait for it. But intensely watch the life, get connected with life, get connected with the leaves around you, the flowers around you, the dying trees around you. Get connected with the mosquitoes and flies and the butterflies. And the birds, the दूसरे जो जीव हैं उनके साथ जुड़ने की कोशिश कीजिए। If you identify with life more than your own life, I think you will express it in some way or the other. Maybe it will be a writing, maybe it will be an enactment. But how to find these new writers, discover these new writers, no idea. To give them a break, or, you know. Oh, who the hell are we to give them a break? The society, you restructure your society where the platforms for the live performative arts are created, are essentially provided for. It is not provided for. The ordinary life is not being provided for. These things are ignored very badly. So I don't have much hope for that. And still some writers are writing. And if you also intensely will feel, you will write it.
But if you are wanting ready some kind of a switchboard like in computer, then I'm sorry, this is not the subject for you. Say something about method acting. What is method acting and Method acting is a greatly mispronounced, I mean misunderstood or communicated word. Acting is acting, and method means what? तरीका। कि अभिनय सीखने का क्या तरीका है? तो सदियों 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 पहले अभिनय दर्पण लिखा गया था नंदीकेश्वर के द्वारा। नाट्यशास्त्र में इसकी चर्चे हैं। और उसके बाद फ्रांसलस्की ने किताब लिखी एन एक्टर प्रिपेयर्स। तो उसमें एक तरीका, उन्होंने कहीं इसको ये नहीं कहा कि ये मेथड एक्टिंग है। मेथड एक्टिंग नाम दिया अमेरिकियों और अंग्रेजों ने इसको, क्योंकि उसमें एक मेथड है। मुझे बताइए कि कौन सी ऐसी विद्या है जिसमें मेथड नहीं होता, और कौन गुरु है जो अपना अपना मेथड नहीं अख्तियार करता? हर एक का अपना मेथड है, तरीका है, जिसको आप कई बार गलती से स्टाइल कह देते हैं, वो स्टाइल नहीं होता है, मेथड होता है। और फिर वो किसी एक खास तरह के पीरियड में आता है, और उसको करने वाले ज़्यादातर एक खास तरह की स्टाइल के ड्रामे जब करते हैं, तो वो रियलिस्टिक एक्टिंग से जुड़ गया। उस वक्त चेखव एंड गोर्की और ये सारे रियलिस्टिक प्लेज लिख रहे थे, और उसी समय स्टानिस्लावस्की हुए थे, उन्होंने वो नाटक सारे करे थे, तो उसको रियलिस्टिक एक्टिंग से जोड़ दिया गया। लेकिन वो मेथड तो आप किसी पर भी अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो साइकोलॉजिकल ड्रामा हो, या स्टाइलाइज्ड ड्रामा हो, या इवन ओपेरा में एक्टिंग करने वाला नर्तक गायक अभिनेता हो, उस पर भी अप्लाई हो सकता है। इसलिए मेथड का मतलब होता है, शाब्दिक अर्थ है तरीका। इसमें जाने का तरीका क्या है, तरकीब क्या है? तो तरकीब, अभिनय करने की तरकीब, ये किसी भी शैली में हो सकती है। Is it possible to create or make a writer? वातावरण बनाता है, समाज में अन्याय होता है, समाज में बहुत दुर्घटनाएं होती हैं, गहनता होती है, तो कलाकार या कि व्यक्ति रिएक्ट करता है। उस रिएक्शन में एक प्रतिक्रिया और एक सोचना जीवन के प्रति लेखक के द्वारा भी होता है, तो ये तो क्रिएट करना हुआ। लेकिन मैकेनिकली आप कोई सांचा ऐसा है जिसमें आप कलाकार बनाएंगे, ऐसा मेरी समझ में नहीं आता। यदि वैसे तो अगर देखें तो हर जीव छोटा मोटा कलाकार है ही, क्योंकि वो अभिनय करता है, कुछ झूठ बोलता है, कुछ कुछ और बनने की कोशिश करता है जो नहीं होता है, लेकिन किए बिना रहा नहीं जाता। जितना जितना अभिनय और जितने डायलॉग्स हम लोग अपने परिवारों में, अपने समाज में, अपने राजनैतिक या कि सामाजिक राजनैतिक जीवन में करते हैं, वो उतना नाटक, उतने नाटक तो लिखे भी नहीं गए हैं, उतना तो साहित्य भी नहीं लिखा गया है। साहित्य सेलेक्टेड होता है, उसमें से जो महत्वपूर्ण होता है, एनालिटिकल होता है। इसलिए मैं यदि आप में वह छटपटाहट और वो शिद्दत है, तो आप बनोगे ही, और उसके लिए फिर तरीके यहाँ वहाँ से ढूंढ लोगे, हम बताएंगे, आप सीख लोगे, पकड़ लोगे, कहीं और से पकड़ लोगे, नहीं तो अपने रास्ते निकाल लोगे। लेकिन वो इंटेंसिटी टू रिएक्ट टू ऑल दिस एंड बी लिटिल मोर देन व्हाट व्हाट वी आर प्रेजेंटली, उसके प्रति यदि शिद्दत है तो होगा, नहीं तो ठीक पड़े।
ऐसा मेरा सोचना है, हो सकता है बहुत सारे लोग हैं अमेरिका में और उनके फॉलोअर्स हैं बहुत सारे जो कि नाटक लिखना सिखा रहे हैं, कविता लिखना सिखा रहे हैं। ठीक है, शब्द भाषा का ज्ञान, लकीर खींचने का ज्ञान, ये सब एलिमेंट्री है, लेकिन हर लेखक, कलाकार, पेंटर अपनी पेंटिंग अंत में करता है, वो पेंटिंग होती है। जो हम ये कहते हैं ये त्रिकोण खींच लो और ऐसे ये व्यास लगाओ, तो वो पेंटिंग थोड़ी होती है, वो ड्रामा थोड़ी होता है, वह सब झूठ है, छलावा है, हम लोग भी करते हैं। Say something to young aspirants of theatre. अपने अपने एरिया में चबूतरा बनाओ, या अपने मोहल्ले में कोई कोठरी, कोई दरवाज़ा, कोई लॉन में चार लोगों को जोड़ो, उनके साथ कुछ करने की कोशिश करो, और धीरे धीरे ये मांग पैदा करो कि नृत्य संगीत या दूसरी स्पोर्ट्स वगैरह की तरह से प्राइमरी एजुकेशन में भी अभिनय और रंगमंच सिखाया जाए, और जो भी कॉलोनियाँ बने, इलाके बने, उसमें ऐसी कोई जगह होनी चाहिए, ऐसा कोई चौराहा होना चाहिए, कोई तिराहा होना चाहिए, कोई ऊंचा चबूतरा होना चाहिए, कोई कोठरी होनी चाहिए जहाँ आप थोड़ा बहुत अभिनटन कर सकें, बातचीत कर सकें, अपनी कविता कहानी जो लिखे हैं अपने साथियों को सुना सकें, दूसरे बीड़ी सुल्फे वगैरह पीने के अलावा ये सब भी आप कर सकें। शायद आपका समाज और आपका वातावरण भी बेहतर होगा, और हो सकता है आने वाले समाज में इन कलाओं के लिए थोड़ी और ज़्यादा जगह हो, अभी तो मांगा ही नहीं है। What is the difference between a character and a role? कैरेक्टर एंड द रोल इज द सेम। कैरेक्टर तो कैरेक्टर ही को तो रोल, भूमिका कहते हैं, पात्र है, पात्र ही तो भूमिका है। पात्र को आप वैसे व्यक्ति रूप से कहते हैं, भूमिका उसका जो अप्लाइड एस्पेक्ट है इन द प्लॉट ऑफ द स्टोरी, वो उसकी भूमिका है, वो क्या करता है सारे नाटक में, सारी कथा में, वह उसकी भूमिका है, हमें क्या करना है। और कैरेक्टर वैसे भाषिक दृष्टि से देखें तो हाँ, कि मैं क्या बनता हूँ, आप जो भी बनते हैं, जो आप करते हैं वही आप बनते हैं, और जो आप बनते हैं वही आप करते हैं, उसमें कोई विशेष भेद नहीं है। इट्स अ डिफरेंट एंगल ऑफ द फोटोग्राफ ऑफ द सेम थिंग। कनुप्रिया का कुछ अगर सुना सकें तो, या उसके कनुप्रिया बारे का, में, या उसके बारे में कुछ कह सकें। कनुप्रिया भारती जी की का खंड काव्य है, जिसके बिना अंधा युग पूरा नहीं होता। क्षमा कीजिए, मैं कनुप्रिया काव्य यहाँ मेरे पास में नहीं है, लेकिन मैं उससे कुछ पंक्तियाँ जो मेरे दिमाग में हैं वो मैं कह दूँगा आपको, कि कनुप्रिया दरअसल राधा है। राधा जो कान्हा की प्रिया है, कान्हा का एक प्यारा सा नाम कनु, बड़े प्रेम से, स्नेह से राधा उनको कनु कहती है, कान्हा को कान कनु, तो कनु की प्रिया राधा। ये भारती जी ने जहाँ जहाँ से भी लिया हो, ज़रा सा जिक्र उन्होंने किया था कि श्रीमद् भागवत में एक जगह ही जिक्र आता है कि कृष्ण जा रहे हैं, क्योंकि लीला काल के बाद कनुप्रिया का अर्थात राधा का कहीं जिक्र इतिहास में नहीं है। वो कृष्ण के का लीला काल जो है, यौवन काल है, उसके बाद उसकी कोई जगह ही नहीं है। हम लोगों के जीवन में बहुत कुछ ऐसा होता है जो हमारे बचपन में बीत जाता है, फिर आगे के जीवन में उसकी कोई भूमिका
होती तो है, लेकिन उसको उसका लिखित रूप या उसका मूल्यांकन कहीं नहीं होता। इसी प्रकार जो सारा कृष्ण की बाल लीलाएं हैं, उस पर इतना कुछ सूर ने लिखा है, इतना कुछ औरों ने लिखा है, लेकिन उसके बाद उन गोपिकाओं का क्या हुआ, राधा का क्या हुआ, इसके बारे में एक इंगित है, संकेत है श्रीमद् भागवत में, जिसका बड़े बड़ी वेदना से भारती जी ने जिक्र किया था मुझसे, कि रास्ते में कृष्ण जा रहे हैं और दूर से देखते हैं कि तनवंगी राधा चली जा रही है, और यह मुझे स्मरण नहीं कि राधा ने पूछा या कृष्ण ने पूछा जब क्रॉस करते हैं, कैसे हो, और क्रॉस कर जाते हैं, बातचीत नहीं होती। लगता नहीं है देवदास का वह दृश्य, जहां बात भी नहीं होती, चंद्रमुखी और पारो क्रॉस करती हैं डोली, एक दूसरे को विचित्र जिज्ञासा से देखते हुए चले जाते हैं। तो ऐसी राधा कनुप्रिया काव्य में मुझे पुष्पा जी से आज्ञा मानते हुए चार पंक्तियां फिर सुनाता हूं आपको, कि राधा के मन में है कि तुम मेरे इस काल में तो इतना छाए रहे, और जब इतिहास बनाने का वक्त आया, युद्ध भूमि में गए, तो मुझे बिल्कुल भूल गए। कृष्ण का अपना रुख हो सकता था कि युद्ध भूमि में इनको लाकर के क्षति पहुंचाने का क्या अर्थ होता, वह व्यावहारिक रूप से सही है, लेकिन राधा की अपनी वेदना है, शायद और गोपिकाओं की भी रही होगी, कि जहां वो कहते हैं, कहती है राधा, मैं शब्दार्थ बता दूं, धनुष की जो डोर होती है उसके लिए जो संस्कृत निष्ठ शब्द है वह है प्रत्यंचा। प्रत्यंचा का मतलब धनुष की डोरी, जिसको खींचने से बाण जिसके जोर से जाता है, धनुष टंकार मारता है, डोर छूटती है, बाण चला जाता है। तो उसका उसका आरंभ तो कुछ और है, उसमें कनुप्रिया कहती है, मंत्र पढ़े बाण से छूट गए तुम तो कनु, शेष रही मैं केवल कांपती प्रत्यंचा सी, मुझ पर ही पग रख करके तुम युद्ध भूमि में चले गए और मैं पीछे छूट गई, मैं अब तक थरथरा रही हूं और तुम मंत्र पढ़े बाण की तरह छूट गए, इतिहास में चले गए, इतिहास पुरुष हो गए। और कुछ रिजु, लॉट्स ऑफ एक्टिंग स्कूल्स इन मेनी प्लेसेस नाउ. Many aspiring sectors are actors are joining such short and very short-term courses. Lot of actors. What's your advice to those opting for very short courses? As an introduction, even one day course might make a difference in your understanding and outlook. But it's very difficult and impossible for me
and not proper for me to comment on that, because it depends entirely on you and the teacher there and the approach there, whether it is commercial or whether it is some kind of a passion and understanding in the teacher and the institution to impart something in you. Because I believe one thing, that the acting possibility is in more or less everybody. All born are born as actors. Though intensities ka fark ho sakta hai, observation ka fark ho sakta hai, tajurbe ka fark ho sakta hai, lekin aap mein sambhav hai. Isliye aap chance lijiye, kyunki ye vishay abhi tak schoolon mein shamil nahi kiya gaya hai. Aur varna phir aap apne samaj ko, apne samaj ke jo leaderan hain, राजनीति में जो लीडरान हैं, अपने अपने परिवार में जो आपके एल्डर्स हैं, उनको गौर से देखिए, एक्टिंग सीख जाइएगा. और जहाँ तक ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं, डिपेंड करता है कि आपका कोई फार्मूला है कि हाँ, शॉर्ट थोड़ा सा सीख करके टेलीविज़न में कोई रोल मिल जाएगा, कुछ कर लेंगे, तो वो भी चांस ले सकते हैं, आप लीजिए. लेकिन अभिनय कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप दो दिन में सीख जाएंगे. दृष्टिकोण मिल सकता है, वो एक घंटे में भी मिल सकता है. जीवन को गौर से देखिए, उसके व्यवहार को देखिए, अपने को देखिए, अपने व्यवहार को देखिए, अपने अंतर्मन को देखिए, और अपने जेस्चर को, अपनी वॉइस को देखिए. आप अपने टीचर बन सकेंगे. What is the purpose of theater? What is the purpose of life? Whatever is the purpose of life, if there is, that is the only purpose which theater can have. And that is where this is a very dwindling question, whether life has purpose or not. Okay, Natrang Theatre Jammu and Balwant Ji, Thakur Ji, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद. मैं आभारी हूँ, आपने मुझे अपने यहाँ बुलाया और मेरे से जो भी बन पड़ा, फंबल करते हुए जो कुछ मैं बोल सका, मन से आपके लिए बोला. आपके प्रति सम्मान के साथ बहुत बहुत शुभकामना, धन्यवाद.